औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज मैं आपके लिए एक बहुत प्यारी हदीस लेकर हाज़िर हूँ। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब छींक आती तो आप अपने मुँह पर अपना हाथ या कोई कपड़ा रख लेते और अपनी आवाज़ को कम रखते। आप सब इस हदीस पर ज़रूर अमल करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि सदक़े जारिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।